Good morning, everyone, and welcome, dear viewers, to this FB Live by Tricolor Hospitals. I hope all of you are doing well. Today, we are going to talk about celebrating festival with diabetes. We are glad to have Dr. Vishwa Unadkat with us, who will help us to know more about how can we celebrate festival with diabetes. Dr. Unadkat is a senior consultant and diabetologist in Tricolor Hospitals. He's an MBBS, MD, and has done his postgraduate diploma in endocrinology and diabetes. He has done his fellowship in diabetes from UK. So welcome, doctor. We are glad to have you. Yeah, thanks a lot. Thanks a lot for such a nice introduction. Let me have some welcoming remarks to all our viewers. जैसे ये जो टॉपिक है काफी यूनिक है अपने आप में क्योंकि एक तो हम सेलिब्रेशन की बात कर रहे हैं फेस्टिवल सीजन इज ऑलरेडी ऑन एंड वी आर इन गुड शेप ऑफ वेकेशन नाउ बट एट द सेम टाइम नाउ वी वांट टू सेलिब्रेट विथ डिजीज लाइक डायबिटीज राइट सो इट्स अ मिक्स्ड सिचुएशन दैट एट द सेम टाइम यू वांट टू ईट एवरीथिंग एट द सेम टाइम यू डोंट वांट योर शुगर टू गेट शूट अप सो ये जो डिस्कशन है I think it is very unique, very needed discussion in this current situation. So let us hope for a good discussion, which actually should help each and every diabetes patient in these festival days, right? So I hope our viewers will receive all their answers through this FB Live session. So let's move forward to questions. So first question is, what are the risks for diabetic patients during festivals? Yes, so very important question. See, everyone in today's time want to celebrate, and especially after last 2 years where whole world were put on a PT of a small virus, right? So ये जो 2 साल के बाद situation थोड़ी ठीक हो रही है COVID के बाद, so now we are in India, as we know, the latter half of the year is nothing but fall full of festivals, right? Starting from August, there is Navratri followed by there is Janmashtami followed by Navratri, Dasera, Eid, abhi Diwali ka ye sab chal raha hai, Christmas aayega. So it's last few months are all festivals, right? So we want everyone now should be free in their mind to celebrate this festival, right? So having said that, we need to be careful that festival season brings a good environment in family, get together. Traveling, khana pina, bahut sari cheeze hai jo hum enjoy karte hai. And in some of the festivals, there is also fasting, which is attached as we speak of Navratri. Or in if you are aware, abhi pichle mahine Jain logo ka paryushan vagera tha. To isme fasting bhi rehta hai and undoubtedly feasting bhi bahut rehta hai, traveling rehta hai. To ye sab jo cheeze hai, wo aapke diabetes status ko kafi affect kar jati hai. As one can readily imagine कि अगर आप फास्टिंग करने वाले हो तो आपका जो शुगर वैल्यू है वो कम होने की पॉसिबिलिटी हाइपोग्लाइसेमिया होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है अगर आप फास्टिंग करते हो और खास करके देखा गया है कि फेस्टिवल समय में जो फास्टिंग होता है बहुत बार कंट्रोल के बाहर चला जाता है या इतना फ्रीक्वेंट हो जाता है कि आपकी शुगर वैल्यूज जो है वो काफी बढ़ जाती है हाइपरग्लाइसेमिया काफी बढ़ जाता है राइट सो द फ्लक्चुएशन इन जनरल इन योर शुगर वैल्यूज इज वेरी इज ऑलमोस्ट सर्टेनली बाउंड टू हैपन ड्यूरिंग दिस फेस्टिवल टाइम्स राइट सो नॉट ओनली इट फ्लक्चुएट्स द शुगर बट मेनी अ टाइम्स इट प्रेसिपिटेट्स अदर इलनेस एज वेल जैसे अगर आपको हाइपोग्लाइसेमिक एपिसोड हो जाता है और अगर आप हार्ट के पेशेंट हो तो वो हार्ट की इवेंट क्यों भी प्रेसिपिटेट कर सकता है आपको अंजाइना है अरिथमिया है हार्ट फेलियर है ये सब चीजें भी प्रेसिपिटेट हो जाती है अगर आपका हाइपरग्लाइसेमिया हो गया शुगर बढ़ गया है काफी और आपको अगर कोई इन्फेक्शन पड़ रहा है एज वी आर अवेयर दैट प्लेंटी ऑफ इन्फेक्शन आर स्टिल गोइंग ऑन हालांकि कोविड काफी कम हो गया बट मलेरिया डेंगू और वायरल इलनेसेस काफी अभी चल रहे हैं राइट सो अगर ये दौरान आप आपका शुगर वैल्यू बढ़ा देते हो राइट तो यही जो रूटीन इन्फेक्शन है उसका कॉम्प्लिकेशन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं राइट सो शुगर फ्लक्चुएशन रिस्क इज वेरी हाई ड्यूरिंग दिस फेस्टिवल सीजन इफ वी डू नॉट टेक इनफ केयर एंड एट द सेम टाइम इट प्रेसिपिटेट सम ऑफ द अदर सेकेंडरी आउटकम्स एज वेल सो वी नीड टू बी केयरफुल ड्यूरिंग दिस फेस्टिवल सीजन यस प्लीज नेक्स्ट क्वेश्चन डॉक्टर जैसा कि आपने कहा कि फेस्टिवल्स के दौरान फीस्टिंग बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तो लाइक एक डायबिटिक पेशेंट को क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए
इस दौरान? Yeah, so that is a relative question, right? See, it's like I cannot pass a statement ke kisi bhi diabetes wale ko sweet nahi khani hai. That is very rude on my part to say this. So let us put in this direction ke yes, ke bhai aap jo aapka sugar value hai, wo aapne control mein rakha hai, right? So for that you need ke jaise aap festival aa raha hai, jaise agar abhi hum Diwali ke sandarbh mein baat kare, so next after 10-15 days Diwali festivals are going on, right? और अगर आप अगर डायबिटीज के पेशेंट हो तो आपने 15-20 दिन महीने पहले आपका पूरा चेकअप कर लिया, राइट, कि भाई आपका A1C कंट्रोल में है, आपका भूखे पेट का शुगर कंट्रोल में है, खाने के बाद का सब सही है, बाकी जो की जो पैरामीटर्स है, मेटाबॉलिक प्रोफाइल्स है, जो हम साल में एक या दो बार चेक करते हैं, एवरीथिंग इज इन फाइन डायरेक्शन, देन इट इज द बेस्ट possible state of your body, your best possible state of your diabetes control that you are entering into the phase of the festivals, right? So ये जो अगर आप control level पे है, आपने adequate जांच कर ली है, आपके आपके doctor से discuss कर लिया है, परामर्श कर लिया है, तो उसके बाद doctor आपको advise करेंगे कि yes you can have this much of sweet, ठीक है, अगर वो sweet लेनी है आपको दिन में एक बार लेनी है, अगर दिवाली के पांचों दिन लेनी है या नेक्स्ट 10-15 डेज लेनी है, कब लेनी है, कितनी लेनी है, वो आपके डॉक्टर आपको बताएंगे। सो इट इज अ इंडिविजुअलाइज्ड थिंग, बट अगर इन जनरल में छोटी छोटी आउटलाइन यहाँ पे हमारे व्यूअर्स के लिए बोलो, सो इट्स लाइक ऐसा कभी नहीं करना है हमें कि भाई स्वीट्स आपको पसंद, स्वीट्स ऑलमोस्ट सबकी पसंदीदा ही होती है, तो अगर एक टुकड़ा लिया फिर 2 मिनट में दूसरा लिया फिर तीसरा लिया, तो जिसको overeating जिसको हम बोलते हैं, because it's very easy specifically on diabetes patient, क्योंकि वो पूरे टाइम पे suppress रहते हैं, इसकी इच्छा होने के बावजूद नहीं खा पाते, and once the festival is there, everyone around him is eating like anything, right? So ये जो time है उसमें उसका खुद का control करना काफी difficult हो जाता है. Of course अगर if I put myself in that particular situation, it would be difficult for me as well. So having said that, you need to be careful कि किसी भी चीज का overeating नहीं कर देना, right? That is the first thing. If at all you are taking a sweet or anything which is you are not supposed to be taking during your routine days, अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हैं, अगर एटलीस्ट दिन में एक बार तो आप ले ही सकते हैं, बट अगर वो चीज है उसको अगर आप टाइम कर लोगे, भाई अगर आपका लंच और डिनर के बीच का जो टाइम है, आमतौर पर 4 से 5 बजे का शाम का टाइम जो है, वहां पे आप चाय या नाश्ता लाइट करते हो, तो आप वो चाय या नाश्ता अवॉइड कर दो और आप आपका जो स्वीट का पीस है उसको ले लो, तो डेट विल बी हेल्पफुल, राइट? सेकंड थिंग, अगर आप कोई वर्कआउट दिन में रेगुलर करते हो, ठीक है, तो अगर वर्कआउट से पहले हम हमेशा हमेशा छोटा सा स्नैक एडवाइस करते हैं, तो वो स्नैक से पहले आप आपका स्वीट जो लेना चाहते हैं तो वो ले लो, और उसके बाद आप आपका एडिक्वेट वर्कआउट कर लो, तो दीज आर द थिंग्स कि आप आपकी स्वीट्स भी ले पाओगे और उसमें आपकी शुगर बढ़ने के पॉसिबिलिटीज काफी कम रहेंगे, राइट? सो दिस इज स्मॉल थिंग्स दैट यू शुड बी टेकिंग केयर ऑफ, राइट? सो ये जो इससे पहले की जो बात चर्चा हुई, वो तो वो पेशेंट है जिसने हमारा आपका शुगर जो है वो फेस्टिवल से पहले चेक कर लिया है, उसको उसका एग्जैक्ट स्टेटस पता है, राइट? अनफॉर्चुनेटली इवन स्टिल टुडे इन 2021 एज वी कम अक्रॉस मेनी ऑफ द पेशेंट्स दैट व्हाट दे एक्चुअली डू इज द फेस्टिवल से पहले गायब, ठीक है, फेस्टिवल से 1 या 2 महीने पहले ना डॉक्टर के पास आते हैं ना खुद से चेक करते हैं, राइट? उसको पता है कि भाई फेस्टिवल सीजन है, मुझे ये सब खाना है, अगर डॉक्टर ने चेक कर लिया या मैंने चेक कर लिया कि भाई अपना बड़ा हुआ है तो रिस्ट्रिक्शन पड़ जाएंगे, राइट? तो वो आते ही नहीं, ठीक है, और पूरा दिवाली खा लेते हैं, फिर और सेलिब्रेट पूरा करके 15-20 दिन महीने बाद रिपोर्ट लेके आते हैं कि सर हमारा HbA1c 10 हो गया, 11 हो गया, ये हो गया, वेट बढ़ गया, बहुत सारी चीजें बिगड़ चुकी है, राइट? सो ये कभी नहीं करना है, राइट? अगर आपको खाना है तो यू आर अलाउड टू ईट इन अ प्रॉपर मैनर, इन अ प्रॉपर गाइडेंस ऑफ योर डॉक्टर, सो बी फेडफुल टू योरसेल्फ फर्स्ट, बी फेडफुल टू योर डिजीज, चेक एडिक्वेटली, राइट? एंड ड्यूरिंग फीस्टिंग अगर आप इंसुलिन पे हो, राइट, तो आपको सेल्फ मॉनिटरिंग आपका ग्लूकोज चल ही रहा होगा, ठीक है, सो अगर तब भी आपको अगर आपको फीस्ट लेने की ये बहुत इच्छा होती है फेस्टिवल में, तो आपका जो इंसुलिन लेवल है जो आप लेते हो इंसुलिन, उसके डोज में अकॉर्डिंग टू योर कार्बोहाइड्रेट काउंटिंग आपके डॉक्टर आपको एडवाइस करेंगे कि भाई आप अगर ये चीज ले रहे हो तो आपको 2 यूनिट बढ़ा के लेना है या 4 यूनिट बढ़ा के लेना है, या अनफॉर्चुनेटली ड्यूरिंग योर मॉनिटरिंग अगर आपका शुगर बढ़ जाता है थोड़ा सा, तो उसका करेक्शनल डोजेस
उसके लेनी है, ये 2 या 4 यूनिट 5 यूनिट जो भी पड़ता है, तो ये सब चीज आपके डॉक्टर आपको समझाएंगे। सो दीज आर द थिंग्स दैट एडिक्वेट प्री फेस्टिवल चेकिंग, एडिक्वेट मॉनिटरिंग ड्यूरिंग फिस्टिंग, taking the sweet in a moderate quantity or mild to moderate quantity which is been advised by your doctor. It's not like ये मुझे बहुत पसंद है तो मैंने इतना सारा खा लिया और पिछले हफ्ते से मैं लगातार खा, ये नहीं करना है। ऐसे अगर आप करोगे so most of the time you see हम routine time में भी हम diabetes वाले को 15-20 दिन में महीने में एक छोटा सा cheat हमें एडवाइस करते हैं, तो ये फेस्टिवल में भी आप स्वीट एडिक्वेट आपको पसंदीदा स्वीट आप कंज्यूम कर सकते हो विद प्रॉपर गाइडेंस ऑफ योर डॉक्टर, राइट? यस, नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। ओके, सो इट्स लाइक फीस्टिंग कर सकते हैं लेकिन बैलेंस बना के रखना है और डॉक्टर से एडवाइस लेनी है। ओके, सो नेक्स्ट वीक भाग कभी नहीं जाना है कि भाई आप आए ही नहीं, आपने खा लिया और महीने बाद आए और सब बिगाड़ के रखा, ये कभी मत करना जी। Okay, so next we have is what a traveling diabetic patient should care for. Oh yes, it is a very very important question. See what happens in most of the time during traveling of diabetes patient, that what they do is they generally either tend to forget the medicine with their travel, and many a times they even deliberately put at home ke, सर मैं तो बाहर गया था कैसे लूंगा मेडिसिन, 2 दिन का ही ट्रैवल था, 5 दिन का ही ट्रैवल था, राइट? सो वो 2 से 5 दिन में आपका सुगर वैल्यू काफी बढ़ सकता है, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम अगर आप किसी के घर नहीं जा रहे हो, रोड ट्रिप चल रही है या और कोई मीटिंग है, कॉन्फ्रेंस है या फेस्टिवल में बाहर गए हो घूमने, तो द फूड दैट यू आर गोइंग टू गेट विट इज मोस्ट ऑफ द टाइम इट्स नॉट द रूटीन फूड दैट यू आर सपोज टू टेक, राइट? और ऊपर से आपने मेडिकेशन या तो भूल गए थे या डेलिबरेटली नहीं लिए कि यार ट्रैवलिंग में कौन लेगा मेडिकेशन, राइट? तो ये चीजें नहीं करनी है, राइट? अगर आपने 5 दिन का ट्रैवल प्लान किया है तो मिनिमम 8 से 10 दिन की मेडिसिन जो आपकी लिखी गई है वो साथ में रख के जाएंगे, राइट? सेकंड थिंग, ट्रैवलिंग में चलो मेडिसिन तो अभी भी इजी है, लोग अभी समझना शुरू हो गए तो ले जाते हैं, बट इंसुलिन वाले लोग इंसुलिन नहीं ले जाते, तो सर इसको तो फ्रिज में रखना है, ये कैसे ले जाएंगे? ये अभी भी मिथ इंसुलिन के बारे में पड़ी हुई है, या फिर दे आर not comfortable with their relatives going on travel and insulin lena wahan pe, ya koi bhi bahana karke wo insulin 2-5-7 din jo bhi travel phase pe usme chhod dete, right? So ye kabhi nahi karna hai, to ye hame hamesha dimag mein rakhna hai ki bhai abhi to kya hai ki as we stand in 2021 most of the insulins are the patient taking is in pen device, right? So uske sath ka jo agar aapne pen use karna chalu kar di hai to usko refrigerator mein rakhne ki avashyakta hi nahi hai. You can keep your pen device at room temperature for at least 28 days. Most of the pens are allowed to be kept at room temperature for 20 days, 28 din tak, 1 mahine tak. Agar aap aapki pen jo hai wo aap travel kar rahe ho to aap aapke paas rakh sakte ho, usme freeze saath mein hone ki avashyakta nahi hai, right? Only thing that you need to be caring of during traveling with insulin is ke wo jo aapki pen device jo hai ya aapka cartridge hai jo bhi hai wo aapko sun exposed area mein nahi rakhna hai. That thing you must always take care, kyunki agar extreme temperature aa jata hai jaise 28-30 degree se zyada temperature mein insulin jata hai to it can get easily denatured and unfortunately phir wo insulin aap lete ho to aapka control nahi aayega, jo chahiye effect nahi aayega, बैठे थे और एक जहां धूप आ रही थी आपका ध्यान नहीं था इंसुलिन के ऊपर पड़ा हुआ है, तो जो इंसुलिन में कुछ फिजिकल चेंजेस आते हैं, उसका कलर चेंजेस हो जाता है, कुछ प्रेसिपिटेट्स वगैरह आ जाते हैं, ये सब चीज आपको हमेशा ध्यान में रखते हैं व्हाइल यू आर ट्रैवलिंग, नॉट ओनली ट्रैवलिंग रूटीन टाइम्स एज वेल. तो इंसुलिन अगर आप ले भी जाते हो पहले तो ले जाना, या ऐसा नहीं करना कि 2 दिन का था इंसुलिन नहीं ले गए, 5 दिन का था इंसुलिन, ये होना ही नहीं चाहिए कभी, राइट? एडिक्वेट मेडिसिन होनी चाहिए साथ में, बट अगर इंसुलिन आप ले भी जाते हो तो यू ऑलवेज चेक इट बिफोर यूज इट, राइट? कि हाँ ये सेम कलर है, डिनेचर्ड हो गया है, प्रेसिपिटेट्स आ गए हैं, जो मेरा क्लियर कलर का होने लगा था अभी हेजी होने लगा, ये सब चीजें आपके दिमाग में होनी चाहिए. अगर उसमें कोई फिजिकली हो रहा है तो यू नीड टू चेंज इट इमीडिएटली ड्यूरिंग द ट्रैवल इटसेल्फ. यू कैन नॉट वेट कि हाँ भाई हम घर जाके लेंगे या नेक्स्ट विजिट में डॉक्टर से मिलेंगे कि ये क्या हो गया है, अब हम क्या करें, ठीक है? यू टेक इट इमीडिएटली एंड यू शुड नॉट यूज दोस थिंग्स. सो बी प्रिपेयर्ड व्हाइल यू आर ट्रैवलिंग, राइट? क्योंकि खास करके ये तो चलो दवा ले जाने की बात थी, बट मोस्ट ऑफ द टाइम्स अगर ट्रैवल आपने ठीक से नहीं प्लान किया है तो आपका जो मील टाइमिंग्स है
चेंज हो जाता है कि भाई आप रूटीन डेज में आप 12:30-1 बजे लंच लेते थे, बट आप ट्रैवल कर रहे थे, आपका लंच आ रहा है अभी 3 बजे 4 बजे, ठीक है। कभी कभी 2-4 दिन कॉन्स्टेंट ट्रैवलिंग हो जाते तो काफी लेट हो जाता है। तो सम ऑफ द लॉन्गर एक्टिंग मेडिसिन है, जैसे सल्फोनिल यूरिया है या लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन है, जो आपने मॉर्निंग में ले लिया गया था, तो उसकी वजह से क्या होगा, अगर आपके टाइम पे अगर वो लंच नहीं आएगा या बाकी का जो मील था वो नहीं आएगा जो रूटीन टाइम पे आता था, हाइपोग्लाइसेमिया हो जाएगा, राइट। सो ये सब चीजें आपको हमेशा ध्यान रखती है साथ में कि भाई अगर आप ट्रैवलिंग कर ले हो, एडिक्वेट मेडिसिन है, बट जहां तक हो सकता है वहां तक टाइमिंग्स जो है वो टाइमिंग्स को आप मेंटेन करें, राइट। एंड सेकेंडली, मोस्ट ऑफ द टाइम जैसे हमने शुरुआत में बोला कि ट्रैवलिंग में द मील्स दैट यू आर गेटिंग, इट्स नॉट द मील्स दैट यू शुड बी टेकिंग डे इन एंड डे आउट, राइट। सो जैसे अगर हम सिंपल बात करें कि भाई यहाँ पे हम मल्टीग्रेन रोटी घर पे खाते थे, डॉक्टर ने बोला था कि मल्टीग्रेन करके खाना 3 रोटी, अभी मैं तो जा रहा हूँ हाईवे पे, मैं तो पंजाबी रोटियां खाने वाला हूँ इस बार। सो ऑब्वियसली जो वो मल्टीग्रेन के मुकाबले अगर आप पंजाबी मैदे वाली रोटी खाने वाले हो, सर ने वो 3 बोली थी, तो ये 3 नहीं खानी है भाई, इसको हमें 1 या 1.5 पे सीमित कर देना है, राइट। सो तो छोटी छोटी ये एडजस्टमेंट वाली चीज है जिसको हम कैलोरी इंटेक बोलते हैं, राइट। सो रिलेटिव बेसिस पे, चलो एग्जैक्ट उसमें काउंट करने नहीं जाएंगे, बट रिलेटिव बेसिस पे आपको आपकी क्वांटिटी को थोड़ा संभाल के रखना है व्हाइल यू आर ट्रैवलिंग, राइट। सो दिस आर स्मॉल स्मॉल थिंग्स दैट यू शुड ऑलवेज कीप इन माइंड। कीप एडिक्वेट मेडिकेशन, इंसुलिन, इफ यू आर ऑन इंसुलिन ऑलवेज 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 टेक आउट दैट इंसुलिन विद यू, ऑलवेज चेक इट बिफोर यूजिंग इट, व्हेदर इट इज इन प्रॉपर फिजिकल फॉर्म और नॉट, राइट। एंड ट्राई टू कट आउट द अननेसेसरी कैलोरीज दैट यू आर टेकिंग ड्यूरिंग ट्रैवलिंग, ओके। So I think that should be all for the traveling, isn't it? As you have mentioned, doctor, in your first answer that काफी सारे लोग fasting भी करते हैं इन festivals के दौरान, तो एक diabetic patient को क्या precaution लेने चाहिए during fasting? Yes, so I think many of our old viewer must be aware that we have done a good Facebook live session on Ramadan as well a few months back when it was the month of Ramadan, right? So हालांकि रमादान है काफी सिस्टमेटिक फास्टिंग है, बट उसका जो फास्टिंग का टाइम है, जैसे सुबह सूरज उगने से पहले खाना और सनसेट के बाद में ही खाना, वो फास्टिंग और बाकी का जो फास्टिंग, जैसे हम जैन की बात करते तो वो कभी 5 दिन 4 दिन का, 8 10 15 20 दिन, वॉट एवर टाइम दे डू पर्यूशन, राइट। तो उसका पूरा जो है प्रिंसिपल वो टोटली डिफरेंट, क्योंकि वो मॉर्निंग में खाएंगे और सनसेट से पहले खा लेंगे, बाद में नहीं खाएंगे। तो फास्टिंग अगेन इज अ इंडिविजुअलाइज थिंग। तो सबसे पहले मैं जैसे फिस्टिंग, हम एक टुकड़ा स्वीट किसी को भी प्रॉपर टाइमिंग प्रॉपर कैलोरी के साथ अलाउ कर सकते हैं विथ माइल्ड क्वांटिटी, बट फास्टिंग इज द थिंग दैट वी मे नॉट अलाउ प्रोबेबली इन ईच एंड एवरी ऑफ आवर पेशेंट, राइट। सो यू नीड टू बी केयरफुल के फास्टिंग में अगर आपका अगर वो टाइम ड्यूरेशन बहुत बढ़ जाता है, कोई मेडिकेशन आपकी जो लॉन्ग एक्टिंग है, इंसुलिन है, गोलियां है, चल रही है, तो आपको हाइपोग्लाइसेमिया होने के चांसेस इज वेरी वेरी हाई, राइट। And not only that many of the chronic patient who has already developed neuropathy, they may be having hypoglycemia unawareness, ke bhai uska sugar 70 se niche hai, 40 45 50 tak chala gaya hai, but patient ko pata hi nahi hai ki wo chala gaya hai. So this can create an havoc. So specifically fasting, agar aap fast plan kar rahe the, wo paryushan ka tha, ramadan ka tha, ya what navratra tha, jo bhi hai, agar aap fasting plan kar rahe hai, theek hai, तो जैसे ही हमने फिस्टिंग के बारे में बताया कि फास्टिंग प्लान कर रहे हैं, तो बिफोर 15-20 डेज अ मंथ बिफोर दैट गो टू योर डॉक्टर, गेट इट चेक्ड एवरीथिंग, नॉट ओनली सुगर वैल्यूज, बट सुगर के साथ साथ कोई कॉम्प्लिकेशन है, वेदर यू आर हैविंग न्यूरोपैथीज, आपका हार्ट किडनी स्टेटस क्या है, एंड एवरीथिंग इज इन प्रॉपर डायरेक्शन, या फिर हल्का हल्का अफेक्ट होगा तो स्टिल इट्स फाइन, बट अगर सभी चीजें ठीक है तो ही आपके डॉक्टर आपको बोलेंगे यस यू आर अलाउड टू गो फॉर फास्टिंग। एस whatever reason we all are Indians, right, हम काफी भगवान में श्रद्धा रखते हैं, फिर वो चाहे रमादान था या जैन का था या नवरात्र था माता जी का था, अगर आपका हाइपोग्लाइसेमिया आपका फ्रीक्वेंट हो रहा है, हाइपोग्लाइसेमिया अनअवेयरनेस है, कार्डियक किडनी इश्यूज है, शुगर का फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा है, हाइपरग्लाइसेमिया आपका बहुत रहता है, डीके आपका बहुत, डायबिटिक कीटोसिडोसिस के भी आपको एपिसोड्स आते हैं, एंड इफ योर डॉक्टर सेज दैट यू यू शुड नॉट फास्ट, एंड प्लीज स्टिक टू दैट, राइट।
कीपिंग योर इमोशंस विदिन दैट, क्योंकि ये बहुत बार ऐसा होता है कि भाई यू हैव वेरी बिग बिलीफ इन द गॉड राइट, और आपको वो नवरात्र आपके आस्था से जुड़ा हुआ है, किसी भी हाल में आपको फास्ट करना है, तो भी आप पहले डॉक्टर के पास जाएंगे इंस्पाइट यू आर हैविंग रिस्क. मोस्ट ऑफ द टाइम इफ यू इंसिस्ट योर डॉक्टर विल हेल्प यू हाउ टू गो थ्रू दैट फास्टिंग. ठीक है, क्योंकि कब खाना खाओगे तो क्या खाना, जो दवा आपका जो डोज चल रहा था उसमें आपका जो नवरात्रा का जो शेड्यूल है या फास्टिंग का जो शेड्यूल है उसमें आप कैसे खाओगे, उस हिसाब से आपके डोज का मॉडिफिकेशन करना, फिर गोलियों का डोज कम ज्यादा करना, इंसुलिन का डोज कम ज्यादा करना. फिर ऐसा भी नहीं है कि भाई आपने फास्ट किया तो जब भी आप खाओगे तो आप कुछ भी खा लोगे वापस, क्योंकि जैसे हम रमादान का एग्जांपल लेंगे तो वो 4 बजे सुबह खा लेते हैं, अभी सुबह 4 बजे खाने की किसी को आदत नहीं होती तो हल्का सा खा के छोड़ देते हैं क्योंकि पूरे दिन तो कामकाज करना है राइट. फिर शाम को जब आपका इफ्तारी पड़ता है तो आप खीर खाओगे, वो स्वीट है, कस्टर्ड है, ये है. सो दिस इज नॉट अ लाइसेंस कि अगर आपने फास्ट किया तो आप कुछ भी खाएंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए. तो जब आप फास्ट तोड़ते हो तो क्या खाना है उसका भी एक लिमिटेशन है आपका दिमाग पे रखना है, उस हिसाब से उसका गोली इंसुलिन लेना है राइट. एंड नॉट ओनली दैट कैलोरीज, हाइड्रेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. जैसे आपका पानी का लेवल जो है वो भी अगर प्लस माइनस होता है तो उसकी वजह से भी काफी चीजें आपको बॉडी में दिक्कत करती है. अगर कोई मेडिकेशन है जैसे SGLT2 इनहिबिटर है, अगर आप प्रॉपर तरीके से हाइड्रेटेड नहीं रहते हो ड्यूरिंग ऑल दिस डेज देन इट कैन क्रिएट सम ऑफ द कॉम्प्लिकेशंस एज वेल राइट. सो द पॉइंट इज दैट फास्टिंग may not be they allowed to each and every diabetic patient right, but most of the time we allow it unless there is very gross complication, unless there is recurrent hypoglycemia, unless there is some other organ involvement like heart and kidney dysfunction going on right. But even though if you are very much dedicated to your fasting, get it checked before your planned fasting, because fasting is always planned right. Tell your doctors के चलो ये रमादान नवरात्रा तो ठीक है कि सबको पता है कि ये फेस्टिवल आने वाला था. बेटे कोई कोई पेशेंट है कि सर मैं हर गुरुवार करता हूँ, सर मैं हर सोमवार करता हूँ, बहुत सारी चीजें होती है. तो ये जब आप डॉक्टर के कंसल्टेशन में जाते हो तो ये सब चीजें आपको बतानी है. एट द सेम टाइम डॉक्टर ऑल्सो समटाइम फॉरगेट्स, सो डॉक्टर की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो चेक कर लेना कि भाई मैं अगर आज उसको डाइट प्रिस्क्राइब कर रहा हूँ राइट, या पर्टिकुलर फिजिकल एक्टिविटी दवा मेडिकेशन इंसुलिन एडवाइस कर रहा हूँ, सो वेदर इट्स हिज एक्टिविटी इज गोइंग टू रिमेन स्टेबल ऑल थ्रू आउट द मंथ और ही इज हैविंग सम ऑफ द फास्टिंग टाइप ऑफ डेज इन बिटवीन. हर मैं पूनम करता हूँ, हर गुरुवार है, हर माता जी का दिन है, तो ये सब चीजें शुड बी द पार्ट एंड पार्सल ऑफ योर कंसल्टेशन डिस्कशन while you are planning for your medication as well as insulin, right? So, चलो अच्छा हुआ ये fasting वाला point आया, ये हमें अपने viewers को रूबरू करा दिया इसके बारे में कि once you are going into your diabetes consultation, tell your exact days of whatever fasting you are doing routinely, whatever fasting you are doing irregularly, या festival का जो भी है वो आपको doctor से बात करनी है. Planned fasting से पहले पूरा चेकअप करना है, एंड ओनली इफ योर डॉक्टर अलाउस देन एंड देन गो फॉर फास्टिंग. फास्टिंग इज नॉट एक्सेप्ट दैट वी जनरली थिंक राइट, क्योंकि सबको ऐसा है कि खाना नहीं है ना तो क्या दिक्कत होगी भाई, बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती है. फिर हाइपोग्लाइसेमिया होकर आप कोमा में चले जाते हो, फिर 108 बुला के हॉस्पिटल लाते हैं, यहाँ तक की नौबत आती है, देन देख हम सर आज तो हम फास्ट रखे थे, आपका 25 यूनिट तो इंसुलिन चल रहा था वो तो मैंने ले लिया था. तो बहुत सारी चीजें होती है राइट. सो बी regarding all these things during your fasting days. Yes, please. Okay. So next question we have is, sir, what to do if our sugar values are too high? Okay. I hope कि अभी जो हमारा previous discussion हुआ है वहाँ उसके बाद ये वाली नौबत तो आएगी नहीं कि भाई too high कैसे हो गया, कितनी पेड़े खा लिए थे आपने, क्या हो गया था, right? So yes. Whatever we do and say, right? It's still it is happening, and I hope that this will not happen more. कि भाई आपकी sugar value too high. So what is too high sugar value? See, in most of the times in diabetes patient, what target we set for fasting sugar is around 120 to 130. खाने के बाद का sugar जो है 2 घंटे बाद का वो 160, 180 with some special population right, elderly people, heart kidney disease patient, usme hum up to 200 sometime 225 sugar allow kar dete. So that should be your normal sugar value. So what is actually too high sugar? So anything more than 200 roughly we take it as a high sugar right, in almost or most of the patient. So what we can actually do, we should try to prevent this first and foremost. Okay, bhai too high to aana hi nahi chahiye.
अगर आपने एडिक्वेटली प्रिपेयर किया है आपका फिस्टिंग टाइम, फेस्टिवल टाइम, डॉक्टर से डिस्कस करके कि भाई आपको जो चीट करने वाले थे फिस्ट खा के वो भी आपने प्लान किया, तो टू हाई आएगा ही नहीं, राइट? बट अगर अनफॉर्चुनेटली आ जाता है, यू नो दैट कि भाई डॉक्टर ने मुझे शाम को 5 बजे बोली थी स्वीट खाने की, ओके, और मैंने तो लंच के साथ सब खा रहे, तो मैंने तो 2 टुकड़े लंच में ही खा लिए, और आपने लंच के बाद शुगर चेक किया जो आपका रूटीनली 140-160 आ रहा था वो अभी आ गया 226, अभी क्या करना है? So if you are reasonably sure, you are not on insulin, right? So most of the time, this 260 will go down within 2 to 3 hours, right? So you will check before your next meal, it should come near 130, 140 again, and you will try to avoid कि ये वापस नहीं होना चाहिए, right? ठीक है? Secondly, अगर आप insulin पे है और आपने जैसे आपका लंच के बाद insulin 8 यूनिट लेना था और डॉक्टर ने बोला था कि भाई एक टुकड़ा अगर लेते हो तो 10 यूनिट लेना, बट आपको थोड़ा मन में डर था या थोड़ा कॉन्फिडेंस नहीं था, आपने 10 यूनिट लिया बट टुकड़ा एक से जगह आपने 4 खा लिया, राइट? एंड देन योर शुगर वैल्यू हैज शूट अप टू 250 और 300, देन इन दिस केस यू नीड टू टेक सम करेक्शनल डोजेस, सो डिपेंडिंग ऑन योर प्रीवियस मेटाबॉलिक प्रोफाइल योर डॉक्टर मस्ट हैव एडवाइस कि भाई आप खाने के 2 घंटे बाद या बीच में अगर शुगर इतना आता है जैसे 200 टू 250 आता है, आप 2 यूनिट ले लो, 250 से इतने ऊपर आता है तो आप 4 यूनिट ले लो, ऐसे डॉक्टर ने आपको समझाया होगा, प्रोवाइडेड before celebrating festival you are going to your doctor and discuss all these things, right? So agar hota hai to correctional doses aapko lene hai, but what we should try is we must not allow this to happen. Yeah. So doctor, abhi humne ye to jaan liya ki bahut zyada agar sugar levels ho to hame kya karna chahiye, lekin agar bahut kam ho jaye to hame kya karna chahiye? Yes. So first, see, अगर दिन में एक बार 200 आ जाता है, it is not that much harmful or it's not that much bad as compared to अगर आपका sugar कम हो जाता है, right? So low sugar, most of the time definition tells that low sugar is nothing but any sugar less than 70, but it is mild. But if it goes less than 55 or 54, it can create a very big issue, right? So अगर लो शुगर हो जाती है तो आपको तो इमीडिएटली मोस्ट ऑफ द पेशेंट जिसको हाइपोग्लाइसेमिया अनअवेयरनेस नहीं है उसको पता चल जाएगा कि भाई आपको चक्कर आने लगेंगे, पसीना छूटने लगेगा, आंखों के आगे अंधेरा, थोड़ा सा हाथ में कंपन, भूख लगने लगेगी, यार. So डायबिटीज एक्सपीरियंस डायबिटीज पर्सन विल डेफिनेटली नो दैट समथिंग गोइंग रॉन्ग एंड चेक द शुगर एंड कम 61 और 55 और व्हाटएवर वैल्यूज इट्स कम, राइट? सो मोस्ट ऑफ द टाइम व्हाट यू आर इमीडिएटली सपोज्ड टू डू इज यू नीड टू जस्ट टेक 10 to 15 gram of plain glucose, right? You just take it immediately and your symptoms will wean off and you will check after 10-15 minutes, it should be in good range, right? Good range is around 130-150. So that is the primary step that you should be doing. Sorry for this. Secondly, अगर ये चीज एक बार होती है, you are reasonably aware कि भाई हाँ मेरा जो खाना था वो काफी डिले हो चुका है, या फिर मैंने गोली मेरा इंसुलिन लिया था वो मेरा जो रूटीन खाना था उससे मैंने आज 50% ही खाया है बट डोज मैंने पूरा लिया था, एंड यू आर रीजनेबली श्योर कि उसकी वजह से ही हुआ, देन इट इज फाइन. मोस्ट ऑफ द टाइम इट इज नॉट गोइंग टू बी एडिक्वेट क्वेयर. कैन यू प्लीज लुक इनटू दिस डिस्टर्बेंस व्हिच इज कमिंग ऑन? इट्स फाइन नाउ. या इट इज फाइन. Okay, so most of the times ye wapas nahi hoga kyunki you know that it is because of you which led to this hypoglycemia, right? But agar aap reasonably sure ho ke aapne aapki khurak theek se li hai, aapne aapka insulin goli sab theek liya hai, fir bhi aapko hypoglycemia hua hai, then you of course you are going to take sugar and check it, but you need to report to your doctor immediately because unexplained hypoglycemia can be another issue altogether. You need to check some of the other investigations, whether any infection is going on, whether any kidney issues are there. So agar hypoglycemia aapko unexplained hota hai, recurrent hota hai, ya phir aapne expect kiya tha usse lamba chalta hai, then these are the things that you need to report to your doctor immediately. Okay, so this is how you will tackle hypoglycemia. Okay doctor, so ek ye bhi trend chala hai ki sugar free sweets जो कहते हैं कि डायबिटीज में कंज्यूम की जा सकती है, तो इनको लेना कितना सही या कितना गलत है? Yes, yes. So this is very good question, right? See, everything we name it as a sugar free. That general impression it gives that okay, so it is sugar free. Let us eat whatever amount we want. So
मोस्ट ऑफ द टाइम इट इज नॉट द केस बिकॉज अगर आपको स्वीट खाना रोज उसे शुगर ही निकाल दी है फिर भी उसको पैलेटेबल बनाना है सो इट्स नॉट अ जोक राइट दे मस्ट हैव पुट सम ऑफ द फैट सम ऑफ द अदर आर्टिफिशियल स्वीटनेस इन इट एंड मेक इट पैलेटेबल राइट सो इट इज अगेन अ वेरी वेरी रिच कैलोरी फूड whatever sugar free sweets or whatever sugar free that we take it is almost always having very good calories within it right so of course your doctor must have after discussion might have allowed that you can take this ice cream sugar free ice cream once in a while or during that time or during festival you can consume certain sugar free sweets but having said that you need to be careful because once it is named sugar free should not forces you should not force you to take in an unlimited quantity right it the message is very loud even if you are taking sugar free it should be consuming the mild to moderate amount which has been advised by your doctor so don't be heroics during that regard sir ye to sugar free tha na isme to sugar hai hi nahi to maine 5 kha li to ye nahi hona chahiye so it's not always the case right because they are fairly calorie rich products yes So, doctor, now we will take some viewers' question. So, here I can see that Janvi Singh is asking that what should be done if the sugar level suddenly rises? Yeah, I think we just discussed, Janvi, that first of all, you try to get the answer that why it suddenly rise, right? Because of you forget some medication or your insulin dosage you were supposed to take else and something else you have taken. So, it's you because of this sugar value is rise that you need to consider right agar aapko lagta hai ki bhai aapne jo tha aapne proper goli injection liya tha right aapne jo khurak thi wo bhi proper li thi then you need to consider the correctional doses of your ongoing insulin right most of the times jo goliya chal rahi hai uski wajah se badh ke aata hai badh gaya hai immediately to fir usme aapko फिर भी अगर if you are there in admitted in the hospital and sugar comes on higher side then correctional doses most of the time is given because it is unless and until proved otherwise you are in hospital you must be having some of the issues some of the complications some of the infection going on and then we don't allow sugars to remain more than 200 minutes and more than 150 180 right but agar aap ghar pe hai you are into your फेस्टिवल डेज और अगर कभी चलते चलते आपका शुगर 200 आ जाता है और बाकी का सब स्टेबल है और आपको पता है कि भाई ये मैंने खा लिया था उसकी वजह से तो इमीडिएटली अगर आप कुछ नहीं करोगे तो आफ्टर योर प्रीवियस मील योर शुगर वैल्यूज विल स्टार्ट कमिंग टू द नॉर्मल एंड यू ट्राई टू अवॉइड दोस व्हाटएवर बिहेवियर डिड इन योर प्रीवियस मील देन एवरीथिंग शुड बी फाइन बट अगर आप इंसुलिन पे है राइट एंड शुगर बढ़ के आते हैं तो आपको करेक्शनल डोजेज आपके डॉक्टर जो एडवाइस करते हैं वो आपको ले लेना चाहिए टू कीप योर शुगर्स इन द पर्टिकुलर रेंज सो डॉक्टर नेक्स्ट वी हैव इज विपिन गोराना'स क्वेश्चन विपिन गोराना इज आस्किंग दैट डू डेट्स हेल्प विद डायबिटीज सी इट्स नथिंग लाइक दैट एवरी फूड हेल्प्स एंड सम फूड डजंट हेल्प राइट इट्स अप टू अस दैट हाउ वी टेक इट एंड व्हेन वी टेक इट इजंट इट सो डेट्स अगेन अ वेरी न्यूट्रिशियस ड्राई फ्रूट very nutritious fruit right a very very rich in vitamins minerals but at the same time it is though it is having good carbohydrate right complex carbohydrate values is also there in dates so you need to be consuming one or two in a day provided your sugar values are not very high because it also contains some of the simple sugar so it has tendency to rise your sugar as well so in mild quantity provided you have discussed with your doctor your profiles are good dates should be consumed no issue but should be it's not like that agar aapko dates pasand hai to aap wo bas khate rahe ya subah 2 liye sham ko wapas 5 liye raat ko wapas 2 liye ye bas din mein 8 15 10 kha liye ye nahi karna hai theek hai na to agar din mein ek le lete ho and you are taking in a proper time you are exercising properly sugar values are fine then you can take dates that's okay next we have is Parth Katelia's question Parth Katelia is asking that what can anyone eat to bring blood sugar down immediately? Medicine. sorry for that, Mr. Parth, but yes. So it's not any particular food will bring your sugar immediately down, right? Because
Everything that you are going to take have to have some of the calories into it, and they will not get it down your sugar, right? But yeah, certain medication and insulin are the things that that unfortunately your sugar has gone up to that level that you need to reduce it immediately, then you need to take the medication and insulin, isn't it? Next we have is Harsh Panchal's question, and he's asking that what causes a sudden increase in blood sugar? So sudden intake in sugar will increase, sudden increase your blood sugar, right? So yes, so most of the times why we see a rise in blood sugar is generally it is patient made only, because they either forget the medication or has not taken proper dosage or has forgotten the insulin which has been prescribed, or they are eating improperly and they are not monitoring, right? So these are the very common causes of your sugar values which are going on higher side, right? But having said that, you need to be careful that if everything you are doing in proper manner, as you are taking proper drug, you are taking proper insulin, you are taking proper diet, and still your sugars are going high and high, then you need to be careful, because it can be an early indication of some of the other underlying disease than diabetes, like infection, right? So if you are suffering from any infection, your sugar values fluctuates from your normal routine, then you need to be reporting to your doctor immediately, right? So unless and until there is valid cause, aapko koi valid cause nahi milta ke bhai ye ha maine khaya tha uski wajah se tha, ya ye dawa reh gayi thi uski wajah se tha, and still your sugar are increasing, then it can be some of the other complication which is taking place in your body. So you need to report to your doctor immediately, right? So, Doctor, I think this session was very insightful and wonderful for me as well as our viewers. So I would like to ask you any concluding comments for our viewers. Yeah, so of course that we see, as a human, we always want to celebrate, right? And life is all about celebrating each and every day, isn't it? So we also want our diabetes patient to celebrate every festival, and specifically this year, because after a year or two now we are getting little bit free from this tiny creature. So we want each and every our diabetes patient to celebrate the their festival, their respective festivals, if at all possible try to follow every rituals, try to do fast as well, try to consume sweet as well. But having said that, please get pre-festival checkup. You see, this is the word that I think I'm coining right now, first time on this social media, that pre-festival checkup should be the norm there in each and every society now, each and every platform, right? So you get it checked before your planned activity, planned fasting, planned festival, whatever you say, right? And try to discuss everything with your doctor before you actually do it. Don't run away. Okay, and with his guidance, I think with his guidance and your understanding, you can always enjoy your festival to the best possible manner. You can consume sweet, you can travel, you can do exercise, you can do whatever you want during the festivals, and you must do, right? But provided it should be in proper manner, planned manner, and with proper understanding. Yes, that's it. Thank you very much. Yes, and I think is session ke baad डायबिटीज के साथ भी फेस्टिवल्स मनाने में लोगों को कोई तकलीफ नहीं होगी. Yes, we hope so. Yeah, thank you so much, doctors and viewers. Thank you so much to you as well. And if you have any more questions, drop them in the comments. We'll get back to you. Thank you so much, doctor. Thank you.